हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। मैं हूँ रूपाली और आपका स्वागत है हमारे चैनल कुक एंड फ्राई में। आज मैं आप सबके लिए लेके आई हूँ इस तरह के लेयर्ड नमक पारे। होली आ रही है तो नमक पारे ज़्यादातर घरों में बनाए जाते हैं, तो इसीलिए हमने इसमें डाला है थोड़ा सा ट्विस्ट और बन के तैयार हो गए हमारे लेयर वाले बहुत ही टेस्टी और क्रिस्पी से नमक पारे। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए हमने ले लिया है 1 कप मैदा और इसके अंदर हम डाल देंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक, आधा छोटा चम्मच अजवाइन, आधा छोटा चम्मच जीरा और अब हमें इसमें डालने हैं 2 से 3 छोटे चम्मच ऑयल। बहुत ज़्यादा ऑयल हमें अभी इसके अंदर नहीं डालना है और वो क्यों नहीं करना है अभी आप आगे देखेंगे। और इनको मिक्स करने के बाद आप इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डाल के इसका एक स्मूथ सा डो बना लें। तो ये सारी ड्राई चीज़ें अच्छे से मिक्स करने के बाद मैं इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डाल के इस तरह से मैंने स्मूथ डो बना के तैयार कर लिया है। ये बहुत ज़्यादा टाइट नहीं होना चाहिए और बहुत ज़्यादा लूज़ भी नहीं होना चाहिए, बिल्कुल मीडियम कंसिस्टेंसी का होना चाहिए। और अब इसको हम सेट होने के लिए रख देंगे 5 से 10 मिनट के लिए। और जब तक हमारा डो सेट हो रहा है तब तक हम बना लेते हैं बैटर, जिसकी वजह से बनेंगी खूब सारी लेयर्स इस नमक पारे में। तो इसके लिए यहाँ मैंने 2 से 3 छोटा चम्मच कॉर्नफ्लावर लिया है। आप चाहें तो इसकी जगह मैदा भी यूज़ कर सकते हैं। और इसी के अंदर 3 से 4 चम्मच हम इसमें डाल दे रहे हैं ऑयल। आप चाहें तो घी भी यूज़ कर सकते हैं, मैं इस रेसिपी में ऑयल यूज़ कर रही हूँ, घी से और ज़्यादा अच्छा टेस्ट आता है। तो इस तरह का एक पतला सा बैटर बना के तैयार कर लें इस तरह का, और ये इस तरह से फ्लोइंग कंसिस्टेंसी का होना चाहिए। तो 5 से 10 मिनट हो चुके हैं और डो हमारा काफ़ी अच्छे से सेट हो चुका है। और हाँ, हमने इस डो को जो है ढक के रखा था सेट होने के लिए। और अब हमने इसके 2 पार्ट्स कर लिए हैं, इसको 2 पार्ट्स में डिवाइड कर लिया है। अब एक पार्ट लेके हम इस तरह से रोल करेंगे और अब हम बनाएंगे इनकी मठरी। तो ऐसे मैंने एक राउंड शेप दे दिया है इसको और अब मैं इसको बेल लूँगी। आप जितना पतला हो सके इसको बेलें। और अगर ये गोल बिल्कुल नहीं भी बेल रहा है तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो मैंने इसको काफ़ी पतला बेल लिया है अब। और अब हम इसके ऊपर लगाएंगे जो हमने ऑयल और कॉर्नफ्लावर का बैटर बना के तैयार किया था वो। मैं इस तरह से ब्रश की हेल्प से लगा रही हूँ इसे। अगर आपके पास इस तरह का ब्रश नहीं है तो आप चम्मच की हेल्प से भी इसके ऊपर थोड़ा सा बैटर स्प्रेड करके उसको लगा सकते हैं। और अब इस तरह से दोनों तरफ से किनारे अंदर की तरफ फोल्ड कर दें आप और इनके ऊपर भी लगा दें वही सेम बैटर जो कि हमने कॉर्नफ्लावर और ऑयल से तैयार किया था। और अब जो दूसरे कॉर्नर्स हैं वो भी फोल्ड कर दें इस तरह से और ऐसे इसको स्क्वायर रेक्टेंगल शेप में बना लें। और अब हम इसको बेल लेंगे। बहुत ज़्यादा प्रेशर नहीं लगाएं इस स्टेप पे, क्योंकि हमने जो लेयर्स बनाई हैं वो गड़बड़ हो सकती हैं अगर आप बहुत ज़्यादा प्रेशर लगाएंगे। तो इस तरह से मैंने इसको लंबाई में बेल लिया है और हल्के हाथों से ही बेलना है इसे, इस चीज़ का स्पेशली ध्यान रखें आप। और अब मैंने इसको हर तरफ से बराबर थिकनेस में बेल लिया है। और अब हम इसके ऊपर वही बैटर लगाएंगे कॉर्नफ्लावर और ऑयल वाला। बैटर लगाते समय ये चीज़ ध्यान रखें कि बहुत ज़्यादा बैटर नहीं लगा दें, वरना जब आप फोल्ड करेंगे उसके बाद जब बेलेंगे तो वो बाइंडिंग में प्रॉब्लम देगा, इसीलिए बहुत ज़्यादा बैटर नहीं लगाएं आप। और अब दोनों तरफ से इस तरह से इसको फोल्ड कर दें और अब बहुत ही हल्के हाथों से इसको बेलन से इस तरह से लंबाई में बेल लें और इस तरह से चौड़ाई में भी इसको बेल लें। इसको हमें बहुत ज़्यादा पतला नहीं बेलना है और बहुत हल्के हाथों से ये बेलना है, ये चीज़ का स्पेशली हमें इस रेसिपी में ध्यान रखना है। और अब मैं इसके इस तरह से पीसेस कट कर ले रही हूँ नमक पारे बनाने के लिए। आप अपने पसंद के अकॉर्डिंग इसके बड़े पीसेस भी कट कर सकते हैं, लेकिन यूजुअली इसी साइज़ के बनते हैं नमक पारे ये वाले, इसीलिए मैं इस साइज़ के पीसेस कट कर रही हूँ। तो हमारे नमक पारे फ्राई करने के लिए बिल्कुल रेडी हैं। अब हमने ले लिया है ऑयल। ऑयल जो है वो मीडियम हॉट है, बहुत ज़्यादा गर्म नहीं है और बहुत ज़्यादा ठंडा भी नहीं है। मैं ये सजेस्ट करूँगी कि आप इस तरह से ऑयल में नमक पारे डालने से पहले थोड़ा सा डो लेके ऑयल चेक कर लें। अगर
डो डालने के बाद थोड़ा सा ऊपर आ रहा है तो यानी कि ऑयल हमारा सफिशिएंट गर्म है। तुरंत ऊपर नहीं आएगा, हल्का सा फ्राई होने में टाइम लगाएगा, उसके बाद वो ऊपर आएगा। तो वो परफेक्ट टेम्परेचर है इन्हें फ्राई करने के लिए ऑयल का। तो अब हमने सारे पीसेस इसके अंदर डाल दिए और आप देख सकते हैं कि इस तरह से ये ऊपर उठ के आ रहे हैं, यानी कि हमारा जो ऑयल है ये परफेक्टली गर्म है, बहुत ज़्यादा गर्म नहीं है। और इनको फ्राई मैं करूँगी मीडियम फ्लेम पे, क्योंकि इसके अंदर लेयर्स हैं तो इसको फ्राई करने में बहुत ज़्यादा टाइम भी नहीं लगेगा। और बहुत हाई फ्लेम ना रखें आप, नहीं तो ये ऊपर से जल जाएंगे। और बहुत ज़्यादा लो रखेंगे अगर आप फ्लेम, तो ये बहुत ज़्यादा हार्ड बनेंगे। तो फ्लेम का स्पेशली इसमें ध्यान रखें। फ्राई करते हुए इस तरह से आपको इनको बीच बीच में चलाते रहना है और हमें इनको तब तक फ्राई करना है जब तक ये इस तरह से गोल्डन ब्राउन कलर के नहीं हो जाते। मुझे लगभग 6 से 7 मिनट लगे हैं इनको इस कलर में लाने के लिए। बिल्कुल परफेक्ट कलर आ गया है, लेयर्स भी बिल्कुल बढ़िया बन के आई हैं। अब मैं इनको इस तरह से ऑयल से निकाल लूँगी और ये बिल्कुल रेडी है सर्व करने के लिए। इनको बस आप थोड़ा सा ठंडा होने दीजिए, ये और भी ज़्यादा क्रिस्पी हो जाएंगे जब ये ठंडे हो जाते हैं तब। तो अब हम इनको निकाल लेंगे एक प्लेट पे। आप चाहें तो किचन टॉवल पे इसको निकाल सकते हैं, जिससे कि इनका जो भी एक्सेस ऑयल है वो ड्रेन आउट हो जाएगा। तो बन के तैयार हैं हमारे बहुत सारे अच्छी सी लेयर्स वाले बहुत ही क्रिस्पी से नमक पारे। इस होली पे आप जब भी नमक पारे बनाएं तो इस तरह से उनको ट्विस्ट देने की कोशिश करें, बहुत ही टेस्टी लगेंगे एंड आई एम श्योर आपके फ्रेंड्स फैमिली सबको बहुत पसंद आएंगे। तो आपको हमारी आज की रेसिपी कैसी लगी हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। और अगर हमारी रेसिपी अच्छी लगी हो तो इसे लाइक और शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं और इसी तरह की ढेर सारी रेसिपीज़ के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, हैप्पी कुकिंग।